हेलो गाइस, आज है हमारा दूसरा दिन। आज हम नहा धो के चल दिए हैं क्रेजी जिम और मैंने लगा दिया है इसमें अपना फेवरेट गाना। तो आइए चलते हैं। और ये साथ ही साथ आ गई है हमारी धूप, इसलिए निकाल लिया है हमने हमारा गॉगल और हम बन गए हैं शक्तिमान। और हमारे सामने चल रही है शायद एक लॉर्ड अल्टो, मेरी नज़र उस पर पड़ चुकी है। हाँ देखो गाइस, वो रही लाल कलर की लॉर्ड अल्टो। और हमने इसको छोड़ दिए पीछे और हमें लगता है ओ इसके अंदर है। हेलो बच्चे, ये क्या सोच रहा है कि गाड़ी का पहिया कैसे घूम रहा है। और हम सबको पीछे छोड़ के आ गए हमारे क्रेजी चैम्प पर। ये रहा हमारा क्रेजी चैम्प। तो चलो गाइस, अब हम मिलते हैं इसको ओपन करने के बाद। और हमने कुछ देर इंतजार किया, फोन चलाया। तो थोड़ा इंतजार करने के बाद हमारे पास आ गए हैं कस्टमर और इन्होंने दिया है हेजलनट फ्रैपे का ऑर्डर। तो ये हितेश हमारा बना रहा है हेजलनट फ्रैपे और ये बन के हो चुका है तैयार। तो गाइस, आप भी ये पीना चाहते हैं तो आ जाइए जल्दी से। तो इसी के साथ आज का दिन हमारा बहुत अच्छा रहा। तो इसी के साथ करेंगे अब हमारा हम ट्रक क्लोज। हितेश भैया, हमारा ट्रक बंद कर दीजिए। तो ये शटर आंदो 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 और ये हो गया है बंद। अब हम थोड़ी सी साफ सफाई कर लेते हैं अंदर से। और ये है हमारा ट्रेन का इंजन जो इतनी धुआं छोड़ रहा है। और ये हो गया है, और ये हमारा हो गया है कॉफी फिल्टर भी साफ। और ये बाहर से बंद होने पे कुछ ऐसा दिखता है हमारा ट्रक अंदर से। और अब हम जा रहे हैं घर। थैंक यू मेरे साथ यहाँ तक जुड़े रहने के लिए। मिलते हैं कल, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।